हमने काम ऐसा तक की सकते हो इलेक्ट्रिक चलाई है। ठीक है जी, बहुत ही अच्छी कंपनी है सीको कंपनी ना। ठीक है, इसकी लाइट से चेक भी कराया जैसी सर को होलसेल प्राइस ही लभी जैसी। ठीक है, सीको कंपनी का चूल्हा बहुत भी बेहतरीन चीज़ है। ठीक है, इसको इसमें बटन लगे तो डिम फुल भी कही सकते हो। जैसे लाइट है चेक कराया जैसी क्या है। ठीक है, इसकी वजह से लाने का जी है साफ है। करी जो गया। ठीक है, बटन लगे जितना मर्जी थी उठाई सकते हैं। ठीक है, 3500 पर भी ये जाना सुहाना फोन ही टच नहीं भी सही। ठीक है, तार पिछले कहीं चलने ना सही है। ठीक है जी, इसको डिम फुल होना है बटन लगे है इसमें 3500 पर है 3200 3300 इस तरह से इसकी बेहतरीन खरीदा है चलाई सकें। पूरी इसकी असा तो बंद करी छोड़ने। ठीक है, ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी ना सीको कंपनी ना। ठीक है, उस तो बाद है प्लास्टिक का रोटर है। ठीक है, वॉशिंग मशीन ना प्लास्टिक का रोटर है। ठीक है, ये प्लास्टिक का रोटर है। ये लोहे का रोटर है। ठीक है, वॉशिंग मशीन ना ये उस नहीं चलती। ठीक है, उस तो बाद तक की सुखने लाइट आई गई है कलर विच लाइट है। ठीक है, इसे बाली ऐसा चक भी कराई जैसी करे कलर से। ठीक है, उस तो बाद चारी लाइट है तक की सकने ऐसा। उस तो बाद भी लगी हुई है ये भी तक की सकते हो। उस तो बाद है नाइस बॉयज ना राड है पानी गर्म करने वाला 1000 वाट। ठीक है, अच्छी क्वालिटी से है सारे कुछ पे है। 1000 वाट इसी खोली इसकी गारंटी है सीजन की गारंटी है। ठीक है, आराम ना तो जितनी मर्जी वाली इसकी चेंज कराई सकते हैं। ठीक है, नाइस बॉयज अच्छी कंपनी ना 1000 वाट ना राड है। ठीक है, इसे बिल्कुल मुनासिब रेट ही सारे को लभी जाती। ठीक है, इस तो बाद कहीं और चेक कराए हैं। उस तो बाद है 1200 वाट है। ठीक है, ए आर वी ये कंपनी ना। ठीक है, यार मेरी कंपनी है। ठीक है, इस तो बाद से और भी चेक कराए जाते कई कई कंपनी सारे को भी है। ठीक है, ये अच्छी है इन्होंने गारंटियाँ सीजन पूरी गारंटी है। खराब हो जाए वापस। पूरा 1200 वाट निकल सी कम नहीं होने लगा। ठीक है, नाइस वो है इतना एक दो आया। ठीक है, BRV बहुत ही अच्छी कंपनी नाइस वो है इतना राड है। ठीक है, अच्छी क्वालिटी चाहिए चीज़ भी चंगी है। उस तो बाद सारे को बेल्ट लगे ने। ठीक है, टोटल 28-29 बेल्ट सारे को मौजूद है। ठीक है, उस तो बाद पंजी यू बस्टर सब कुछ सारे को माल
जिसके आगे, ठीक है। नाइस वाला डब्बा मार्शल इलेक्ट्रिक, ठीक है, 1500 वाट है, ठीक है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी ना है, चीज़ भी चंगी है माशाल्लाह, क्योंकि पानी दस्ती गर्म करने ने, ठीक है। असों माल लन्ने गारंटी ला, जी अगर गारंटी दी तो आराम सुकून नाल बेची पैसे कमाई सकने, ठीक है। लोकल मारना ने इसने सस्ते भी होने तो महंगे भी होने। अच्छी क्वालिटी का राड है, देखी सकते हो। उस तो बाद है वापसी ला सारा राड आया, ये 1200-1500 वाट, ठीक है। तो कोई जली है वापस आई है, ठीक है। ये सब जले आए कंपनी की वापस जासी, ठीक है। अच्छा राड इसके आने